हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। ये छोटा सा लड़का, इसको जा रहे हैं हम घुमाने के लिए। इसको बाइक पे घूमने में बहुत मज़ा आता है। जैसे बाइक आएगी अब देखो, अभी छोड़ के आया था वापस आ गया। चले गए हम पानी भरने के लिए। पानी भर कर गए रूम पर। कथाल पहुंचने के बाद एटीएम से निकाला पैसा, फिर गए बाइक रिपेयर करवाने के लिए, मगर हुई नहीं। फिर भरवाया पेट्रोल। पेट्रोल भरवाने के बाद थोड़ा निकल गए हम आगे घूमने के लिए। फिर पहुंचे हम डेयरी पे। डेयरी पे लिया खोवा, खोवा से गुजिया। फिर मैं चला गया ड्यूटी। फिर लंच करने आया। लंच में था रोटी, बेसन की सब्जी, दाल चावल। फिर दोस्त ने छोड़ा गेट तक। उसके बाद हो गई ड्यूटी ऑफ। ये दोस्त हम साथ में जाते थे। मम्मी ने बनाया बतिया। ये गुजिया खुरमा।
खोवा का बनता है। फिर हमने खाया। ये मम्मी सेकते जा रही थी और हम खाते जा रहे थे। क्या है, कल है पूजा, तो महालक्ष्मी मानते हैं हमारे उधर। तो बस आज के लिए इतना ही। बाय बाय।